हेलो गाइस, तो आज हमारे घर में होने के लिए जा रहा है एक बहुत ही मज़ेदार खेल और आज खेलेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। ओके दोस्तों, हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं गेम हाइड एंड सीक जॉनी और कोको के साथ। और हम पहले देखते हैं, आवाज़ लगाएंगे सैमी और साइमन और मैं आवाज़ लगाऊंगी। देखते हैं पहले कौन देखता है हमें और ढूंढता है। तो दोस्तों, साइमन छिपा हुआ है गेट के पीछे, छिपा है ये फ्रिज के पीछे, और सैमी और साइमन की मम्मी छुपी है यहाँ पर। जॉनी और कोको मेरे साथ यहाँ पर रूम में। देखते हैं कौन सबसे पहले किसको ढूंढेगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। अच्छा कोको कोको तो ढूंढ लिया है कोको मम्मी को। कोको। तो अभी भी दिखाई नहीं दे रही पर्दे के पीछे। कोको इधर हूँ मैं। कोको कोको जॉनी अभी तक आया नहीं। जॉनी अंदर ही बैठा है, उसको आवाज मारनी पड़ेगी फिर से। जॉनी भी आ गया गाइस। जॉनी। किसको ढूंढता है सबसे पहले? जॉनी। जॉनी पर्दा है, पर्दे के पीछे देखते हैं। जॉनी जॉनी ने ढूंढ लिया मम्मा को। जॉनी तो गाइस, जॉनी और कोको ने मीना को तो ढूंढ लिया है। बस अब रह गए हैं सैमी साइमन। जॉनी तो उधर बैठा है अपना एक काम करके। केक को ढूंढ कर वो कहता मैं थक गया, वो उधर बैठा है। बस कोको रह गए। कोको ढूंढ लो। कोको, सैमी कहाँ है? ढूंढ लिया। गाइस, जॉनी तो एक को ढूंढ कर बैठ गया। वो भी सोच रहा होगा कि ये क्या कर रहे हैं। हमारे पास ये कोको। सैमी को तो ढूंढ लिया, वो रह गए साइमन।